Hello children, today's our topic is the children's song from the English literature book of DAV class 8 and it is written by J.R. Kipling. The full name is Joseph Rudyard Kipling. He was born on 30th December 1865 in Bombay and died on January 18, 1936 in England. He is famous for his tales and poems of British soldiers in India and for his tales for children, and his Jungle Book is all-time favorite among the children. He received the Nobel Prize for Literature in 1907. So now let's come to the poem The Children's Song by J.R. Kipling. Land of our birth we pledge to thee, our love and toil in the years to be. When we are grown and take our place as man and woman with our race. बच्चे कहते हैं, हे हमारी मातृभूमि, हम आपके लिए शपथ लेते हैं कि आने वाले सालों में जब हम बड़े हो चुके होंगे और सोसाइटी में अपनी अपनी पहचान अपने अपने काम में नियुक्त हो चुके होंगे, कोई डॉक्टर बनेगा, कोई इंजीनियर बनेगा, कोई टीचर और कोई साइंटिस्ट, कोई बिजनेसमैन होगा, लेकिन हम जो भी बने जब हम आगे बढ़ें तो हमारे पूर्वजों की तरह ही हमारा प्यार, हमारा परिश्रम सब कुछ तुम्हारे लिए होगा, यानी अपनी मातृभूमि के लिए होगा। फादर इन हेवन who lovest all, O help thy children when they call, that they may build from age to age an undefiled heritage. फादर इन हेवन मतलब स्वर्ग में जो पिता है, यानी जो हम सब का पिता यानी गॉड है, जो सभी से प्यार करता है। तो यहाँ पे बच्चे भगवान को, गॉड को रिक्वेस्ट करते हैं कि जब भी तुम्हारे बच्चे तुम्हें पुकारें तब तुम उनकी मदद करना, ताकि वे आने वाली जेनरेशन में एक प्योर हेरिटेज, एक भ्रष्टाचार मुक्त हेरिटेज की संस्कृति का निर्माण कर सकें। टीच अस टू बियर द योक इन यूथ with steadfastness and careful truth, that in our time thy grace may give the truth whereby the nations live. यूथ कोई भी समाज के लिए, देश के लिए बहुत महत्व रखता है, इसलिए चिल्ड्रन गॉड से प्रार्थना करते हैं कि हम यौवन में ही अपना दायित्व लेने लायक बने और हम दृढ़ता के साथ सत्य की राह पे चलें और वो सत्य केयरफुल हो, यानी उनके सत्य से किसी का नुकसान ना हो। वो सत्य बोले पर अपने रूड इमोशंस पे उनका कंट्रोल हो, ताकि तुम्हारा यानी ईश्वर के आशीर्वाद से उनका सत्य समाज का, देश का कल्याण करें। टीच अस टू रूल आवरसेल्व्स ऑल वे, कंट्रोल्ड एंड क्लीनली नाइट एंड डे, दैट वी मे ब्रिंग इफ नीड अराइज नो मेम्ड और वर्थलेस सैक्रिफाइस। हे ईश्वर, हम पे हर तरह से शासन करना, नियंत्रण करना सिखाइए। दिन हो या रात, हमारा हर कर्म पे हमारा नियंत्रण हो, और जब हम शासन करें या जजमेंट करें वो हमेशा क्लीन हो, यानी पक्षपात रहित हो, और जब जीवन में जब भी ज़रूरत पड़े हम सेक्रीफाइस कर सकें, लेकिन वो सेक्रीफाइस पूरे दिल से हो, हाफ हार्टेडली नहीं हो, और वो सेक्रीफाइस किसी महान उद्देश्य के लिए हो। बिना सोचे समझे ऐसे ही हम कुछ सेक्रीफाइस ना कर जाए जो व्यर्थ हो जाए। Teach us to look in all our ends on thee for judge and not our friends, that we with thee may walk uncowed by fear or favor of the crowd. हमारा हर एक क्षेत्र में डेवलपमेंट हो, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। हम जो भी करें उसकी जजमेंट हम आपसे यानी अपनी अंतरात्मा से पूछें, ना कि अपने दोस्तों से। लोगों के डर से या उनका फेवर पाने के लिए हम डरपोक ना बने, बल्कि हम आपके साथ अपने मार्ग पे निडर होकर चलें। टीच अस द स्ट्रेंथ दैट कैन नॉट सीक बाय डीड और थॉट टू हर्ट द वीक, दैट अंडर दी वी मे पोजेस मैन्स स्ट्रेंथ टू कम्फोर्ट मैन्स डिस्ट्रेस। हे ईश्वर, हमें ऐसी शक्ति दीजिए जिससे हम कभी भी अपने सोच या कर्म से किसी कमज़ोर को आघात करने की, चोट पहुंचाने की ना सोचें, बल्कि आपकी छत्र छाया में हमें ऐसी शक्ति प्राप्त हो जो किसी भी इंसान के दुख में, कष्ट में उसे कंफर्ट देने के
काम आए, उसे शांति देने के, राहत देने के काम आए। Teachers delight in simple things and mirth that has no bitter springs, forgiveness free of evil done, and love to all men neath the sun. Here neath is the abbreviated form of beneath. हे ईश्वर, हमें छोटी छोटी सी बातों पे खुश होना सिखाइए और हमें ये विश्वास हो कि हर एक सीज़न सुंदर है, एन्जॉयबल है, यानी जीवन में समय कैसा भी हो हम उसको भी एंजॉय कर सकें और कोई हमारे प्रति कितना भी बुरा करे हम उसको फ्री मन से माफ़ कर पाएँ। और सूर्य के नीचे ये जो धरती है इसके हर एक इंसान से हम प्यार करें। Land of our birth, our faith, our pride, for whose dear sake our fathers died. O motherland, we please to thee, head, heart and hand through the years to be. हे हमारी मातृभूमि, आप हमारा विश्वास और अभिमान हैं, जिसकी सुरक्षा के लिए हमारे पूर्वजों ने अपनी जान तक कुर्बान कर दी। ऐसी मातृभूमि हम आपकी शपथ लेते हैं कि आने वाले सालों में हमारा मन, मस्तिष्क और हमारे हाथ आपके सेवा में रहेंगे, यानी आने वाले सालों में हमारा मन, बुद्धि और परिश्रम सब कुछ आपके सेवा में नियोजित होगा। So children, this was the complete explanation of the poem. Really, this is a very beautiful poem full of patriotism. इसे सुन के मेरा भी मन ये गाने को कर रहा है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ में याद रहे तू, है वतन मेरे वतन, है वतन मेरे वतन। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। बाय बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।